देखिए दोस्तों कैसे बहुत सारे हाथी मिलकर एक पेड़ को ढाने की कोशिश कर रहा है। देखिए लास्ट तक, और यार गजब ढा दिया। बहुत जोर शोर से ढाने की कोशिश करता है, देखते हैं गिर पा रहा है। अरे यार गजब गिर गया। मात्र एक ही हाथी उस पेड़ को गिराने में काम हुआ है। देखिए दोस्तों।